क्या आप जानते हैं जिस जेसीबी मशीन को खुदाई करते हुए देखने के लिए कई लोगों की भीड़ लग जाती है, उसे हमेशा पीले रंग का ही क्यों बनाया जाता है? और तो और जिस मशीन को हम जेसीबी के नाम से जानते हैं, असल में ये तो इसको बनाने वाली कंपनी का नाम है। तो फिर इसका सही नाम क्या है, चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, आज के समय लाखों जेसीबी मशीनों के साथ भारत दुनिया में सबसे ज्यादा जेसीबी मशीनों को उपयोग करने वाले देशों में शामिल है। और वही पहले जेसीबी मशीन को सफेद और लाल रंग का भी बनाया जाता था, लेकिन काम करने वाले जगह पर यह मशीन दूर से ही आसानी से दिख जाए, इसीलिए इसको पीले रंग का बनाया जाने लगा, जिसका सही नाम जेसीबी नहीं बल्कि एक्सकवेटर कहा जाता है। और वही हमारे आसपास दिखने वाली मशीन को बैकहो लोडर कहा जाता है, क्योंकि यह मशीन आगे और पीछे दोनों तरफ से काम कर सकता है।